ಕೈವಾರ ಉರ್ದು ಶಾಲೆಯ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳಿಗೆ ಲೇಖನ ಸಾಮಗ್ರಿಗಳ ವಿತರಣೆ ಶೇಖ್ ಮೌಲಾ ಮತ್ತು ಜಾಫರ್ ಸಾದಿಕ್ ವತಿಯಿಂದ ಲೇಖನ ಸಾಮಗ್ರಿಗಳ ವಿತರಣೆ ಚಿಂತಾಮಣಿ ತಾಲೂಕಿನ ಕೈವಾರ ಗ್ರಾಮದಲ್ಲಿರುವ ನಮ್ಮೂರು ಸರ್ಕಾರಿ ಉರ್ದು ಹಿರಿಯ ಪ್ರಾಥಮಿಕ ಶಾಲೆಯ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳಿಗೆ ಮಾಜಿ ಜಿಲ್ಲಾ ಪಂಚಾಯಿತಿ ಸದಸ್ಯರಾದ ಶೇಖ್ ಮೌಲಾ ಮತ್ತು ಅಣ್ಣ ತಮ್ಮಂದಿರು ಹಾಗೂ ಮುಖಂಡರಾದ ಜಾಫರ್ ಸಾದಿಕ್ ಗ್ರಾಮದ ಯುವಕರ ಕಮಿಟಿಯ ಅಧ್ಯಕ್ಷರಾದ ಅಬ್ದುಲ್ ಸಮ್ಮದ್ ಮಸೀದಿ ಕಮಿಟಿ ವತಿಯಿಂದ ಇಂದು ಶಾಲೆಯ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳಿಗೆ ನೋಟು ಪುಸ್ತಕ ಬ್ಯಾಗ್ ಶೂ ಸಮವಸ್ತ್ರ ಸೇರಿದಂತೆ ವಿವಿಧ ಲೇಖನ ಸಾಮಗ್ರಿಗಳ ವಿತರಿಸುವ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ಶಾಲೆಯ ಆವರಣದಲ್ಲಿ ಆಯೋಜಿಸಲಾಗಿತ್ತು ಈ ವೇಳೆ ಸಿಆರ್ಪಿ ಕಲಿಮುಲ್ಲಾ ಮಾತನಾಡಿ ಗ್ರಾಮೀಣ ಭಾಗದ ಸರ್ಕಾರಿ ಶಾಲೆಯಲ್ಲಿ ಓದುವ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳು ಬಡ ಕುಟುಂಬದಿಂದ ಬಂದವರು ಸರ್ಕಾರ ಮತ್ತು ದಾನಿಗಳು ನೀಡುವ ಸವಲತ್ತುಗಳನ್ನು ಸದ್ಬಳಕೆ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಚೆನ್ನಾಗಿ ಓದಿ ಪೋಷಕರಿಗೆ ಕೀರ್ತಿ ತರಬೇಕೆಂದು ತಿಳಿಸಿದರು ಗ್ರಾಮ ಪಂಚಾಯಿತಿ ಸದಸ್ಯರಾದ ಸೈಯದ್ ಏಜಾಜ್ ಮಾತನಾಡಿ ಪೋಷಕರು ಸಹ ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಆಸ್ತಿ ಅಂತಸ್ತು ಮಾಡುವ ಬದಲು ಶಿಕ್ಷಣ ಕೊಡಿಸಿದ್ರೆ ಮಕ್ಕಳೇ ದೊಡ್ಡ ಆಸ್ತಿಯಾಗುತ್ತಾರೆ ಶೈಕ್ಷಣಿಕ ಅಭಿವೃದ್ಧಿಗೆ ಸರ್ಕಾರ ನಾನಾ ಯೋಜನೆಗಳಿಗೆ ಕೋಟ್ಯಾಂತರ ರೂಪಾಯಿ ವ್ಯಯಿಸುತ್ತಿದೆ ಶಿಕ್ಷಕರು ಗುಣಾತ್ಮಕ ಬೋಧನೆ ಮಾಡಿ ಮಕ್ಕಳ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಜ್ಞಾನ ತುಂಬಬೇಕು ಎಂದರು ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಮಸೀದಿ ಅಧ್ಯಕ್ಷರಾದ ಯಾಸೀನ್ ಕಾರ್ಯದರ್ಶಿ ಶೇಖ್ ಮೆಹಬೂಬ್ ಮಾಜಿ ಗ್ರಾಮ ಪಂಚಾಯಿತಿ ಸದಸ್ಯರಾದ ದಾದಾಪೀರ್ ಡಾ ಮೆಹಬೂಬ್ ಪಾಷಾ

चट्टानों में परवरिश आती है पत्थरों से खुशबू कभी कभी तो रूट में पूरी उन्होंने स्पीच कर माओ को खास कर समझ मारा बेहतरीन स्पीच थी देखो आज का जो प्रोग्राम है उसके मुताबिक मैं कहना चाहता हूँ जितने भी हमारे कई बार प्रोग्राम्स होती हैं वो बेहतरीन से बेहतरीन होती है क्या वास्ते बोला तो यहाँ के जो, जो पब्लिक है दुआ करना हमारा बच्चा ये नहीं करना क्या बोले तो मेरी माँ ऐसा करी समझ मारा मेरी माँ ऐसा करी काश मेरी माँ मुझे सही परवरिश करती काश मेरा बाप मुझे सही परवरिश करता बच्चा जिंदगी भर कोसता रहता हमें समझ नहीं हमें दूसरे का नुकसान ढंग ला रही हमें दूसरे का आय ढंग रही हमें अपने अपने दिल की खाश के वास्ते किसी को नीचा दिखाने के वास्ते हमें अपना वक्त बर्बाद करनी हमारे बच्चों की जिंदगी किधर लेकर है हमारी बच्चा की जिंदगी क्या करनी उनका मुस्तकबिल क्या होना हमारा बच्चा हमारा नाम रोशन कैसा करना देखो आज का माहौल में बगैर इनके कुछ भी नहीं हो सकता तुम्हें कहाँ पढ़ा रही हूँ वो नहीं बोलता तुम्हें प्राइवेट में पढ़ा रही थी हमारे उर्दू मदार दूसरे मदारिवजीब नहीं मिलती लेकिन हमें क्या होगी हमें खुद तहजीब से दूर होगी हमें तहजीब के बारे में क्या सोचती पढ़ाओ बच्चों को समझो ये दिल में इरादा न तो पढ़ाओ कि हर पढ़ने वाला ऑफिशियल हो जाता है गवर्नमेंट जॉब वाला हो जाता है को तो सूचना को इल्म क्या बोले तो जिंदगी में एक तुम्हें क्या कर रही हाथ में बैटरी दे रही उसके हाथ में एक रोशनी दे रही जब भी उसे अपनी जिंदगी में अपने आप को कमतर समझता है जब भी अपने आप को वो तकलीफ में रखता है तो इल्म एक ऐसी बैटरी जो जब इल्म से वो और से रोशन दिमाग होता है तो उसे जिंदगी का हर रास्ता सही सही साफ साफ दिखाई देता है मुनजम तरीके से ये मतदा किया गया है मैं उम्मीद करता हूँ कि ये स्कूल और आगे बढ़ेगी हमारे त्यौहार के जो हमारा हमारे सियासी साहब बोल रहे थे हम तीनों का नाम लेकर हमारा तो पिक्चर देख रहे हैं बस पिक्चर बनाने वाले तो इस गांव के मौत हैं हमारे हमारे साजिश भाई यासिन भाई दादा फिर महू भाई नवाज भाई हमारे नवाज भाई तो पिलर के नीचे जो रैफ्ट आता रैफ्ट बोलते वो रैफ्ट ही है हमारा तो पिक्चर देख रहे थे पिक्चर बनाने वाले कई सालों से इसके पीछे मेहनत मेहनत करके इस स्कूल को आगे बढ़ाने के लिए जो काम कर रहे हैं वो काबिल तारीफ है मैं हमारी माओ से गुजारिश करता हूँ कि एक एक मिसाल देखकर मेरी बात को मैं ख़त्म करता हूँ फिल्म के बीच में मत लाई हमारे अब्दुल कलाम साहब जो रामेश्वरम के एक छोटे से देहात में पैदा हुए थे उन्होंने एक झाड़ के नीचे ये स्ट्रीट लाइट जो होती है उसके नीचे उन्होंने स्ट्रीट लाइट भी थी या नहीं नहीं मालूम झाड़ के नीचे तालीम पाया करते थे उन्होंने ऐसा नहीं सोचा था कि मैं इतना बड़ा साइंसदान बन जाऊंगा इतना बड़ा प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया बन जाऊंगा लेकिन अपनी जद्दोजहद करते रहे इल्म हासिल कर मिलिट्री के पोस्ट के लिए उनकी बहन के कुछ जेवरात बिकाकर हिमाचल प्रदेश के शहर में भूल गया हूँ हाँ वहां पर गए ये वो उस जेवर में एक तरफ का किराया रेल का किराया उन्होंने उसमें पाया जाकर एक नंबर से उन्होंने में फेल हो फेल होकर शाम में जब एक वहा पर नदी थी वो नदी के पास घूम रहे थे वापस जाने के लिए पास मेरे पास पैसे नहीं है क्यों ना मैं खुदकशी करके इस नदी में गिर जाऊँ आज हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई बोल के तफरखा भरने वाले लोग ऐसे अगर तालीम को हासिल कर लेंगे तो इस देश और आगे बढ़े वहाँ पर एक स्वामी जी वो भी वॉकिंग कर रहे थे उन्होंने पूछा बेटा तेरी क्या परेशानी है तेरी, मैं तेरे माथे पर एक परेशानी देख रहा हूँ क्यों तू यहाँ पर घूम रहा है क्या तेरी परेशानी उन्होंने कहा स्वामी जी मैं बड़ी उम्मीद लेकर आया था मैंने एक ಅವ್ರು ಅಬ್ದುಲ್ ಕಲಾಂ ಹೇಳ್ತಾರೆ ನಾನು ಬಹಳ ಹಮ್ಮಸ್ ಬಂದಿದ್ದೆ ನನಗೆ ಈ ಆರ್ಮಿನಲ್ಲಿ ಒಂದು ಜಾಬ್ ಸಿಗುತ್ತೆ ಅಂತ ಆದ್ರೆ ಫೇಲ್ ಆಗಿದೆ ನನಗೆ ಹೋಗೋದಕ್ಕೆ ಟಿಕೆಟ್ಗೆ ದುಡ್ಡಿಲ್ಲ ನಾನು ಸಾಯ್ಬೇಕು ಅಂತ ಯೋಚನೆ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ಇಲ್ಲಿ ತಿಳಿಕ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ ಸ್ವಾಮೀಜಿ ಅಂದ್ರೆ ಆ ಸ್ವಾಮೀಜಿ ಭುಜದ ಮೇಲೆ ಕೈ ಹಾಕಿ ಅವ್ರಿಗೆ ಏ ಮರಿ ನಿನಗೆ ಬಹಳ ಉತ್ತಮವಾದ ಸ್ಥಾನ ದೇವರು ಕೊಡ್ತಾನೆ ಈ ತರ ನೀನು ಮಾಡಬಾರ್ದಪ್ಪ ನನ್ನ ಜೊತೆಗೆ ಬಾ ಅಂತ ಅವರು ಆಶ್ರಮದಲ್ಲಿ ತಕೊಂಡೋಗಿ ಅವ್ರಿಗೆ ಊಟ हाथ के कोटू मलकसी नींद ऐसे हमारा मुल्क बड़ा है हम दूसरी को इंग्ली दिखाना नहीं है हमारे बच्चों को अच्छे उत्साह अच्छे काम सिखाए बच्चों को तालीम तरबियत दे हमारा देश हिंदुस्तान है। किसी का ये कौम का नहीं है सारी कौमों का है लेकिन हमारे चालो चालों ने चालो चलन के ऊपर सारा निर्भर करता है कि इस देश में दूसरी कौमों के साथ कैसा जीना है ये हम बच्चों को तालीम देंगे मैं से गुजारिश करता हूँ कि आपको जो भी कम, कमो पेशी हो जो जो भी टीचर्स हैं कभी कभार हमारे उर्दो हमारे नहीं चाहता टाइम भी नहीं है बारिश का भी मौका है बच्चों घरान जाना है अब सब कुछ मैडम भी बता दिए और सब कुछ सब बता दिए स्कूल के बारे में आप हमें ज्यादा बोलना नहीं चाहते आप, आप समझदार ही बच्चों को कैसा भेजना है क्या, क्या उनको तालीम देना है सब बता दिए अब तो बता बताने की क्या भी जरूरत नहीं आप तो समझदार हैं आप इसके ऊपर अमल करिए अब जैसा हमारे गांव के फिक्रमंद आदमी फिक्र करके ये चीजों का इंतजाम किए हैं किताब बुक और सब कुछ तो चीजें यहाँ पर रखे गए हैं और बच्चों को जी तो इसका सही इस्तेमाल करो इसे लग जाए कि घर पे इधर उधर सटना फाड़ना बच्चों को ऐसा वही भी, भी ये करना इसका सही इस्तेमाल की कोशिश करो तालीम देने की कोशिश करो और जो भी मेहनत कर रहे हैं हमारे गाँव वाले इनके वास्ते दुआ करो अल्लाह के पास दुआ करो इनके कमाए में बरकत दे उनको कॉल करती है बहुत इंटरेस्ट लेकर आती है खाली इंटरेस्ट है हमारी कौम के वास्ते उनके भी बहुत काम आई लेकिन उसके साथ उनकी स्कूल चला रहे हो ना फिर भी तुम ना टीचर्स को और ये प्यारे बच्चों को और माँ बाप यहाँ के माया जो आ कर तुम ना बात करना तुमने इलम के बारे में तवज्जा दिलाने के वास्ते उन्होंने उनका खुद का काम छोड़ कर बहुत बेहतरीन अंदाज में उन्होंने चार बातें आपको तो सुनाए कोशिश करो क्योंकि माँ पहला बहुत बच्चों को और आप दिन में 18-14 घंटे माँ स्कूल के घर के रहती आठ घंटे दस घंटे टीचर्स भी आपके हमारा बच्चा क्या पढ़े कर को शाम में एक दो तीन आवर बच्चों को पाँच घंटे के बाद अरबी को भेजो अरबी से आए बाद में एक सात आठ घंटे से बजे, दस बजे तक है स्कूल में क्या पढ़ाए बैठ को पढ़ो माँ घर को बोल को तुम ना पढ़ने नहीं आया तो भी क्या पढ़ा घर को उनके साथ उनके बुका उठा लेकर बैठे तो उन्हें याद कर लेते हम ना मिस ये बोले थे तो ये पढ़ना है तो मेहरबानी मेरी क्या को बोले तो अब हमें जमाने से ये स्कूल वन थी सौ साल हुआ उन्नीस में स्कूल है हमारी कई बार है जब से भी स्कूल में पढ़ो बहुत से डॉक्टर इंजीनियर डिपार्टमेंट पोलिस डिपार्टमेंट एजुकेशन डिपार्टमेंट बल्ला के डिपार्टमेंट कुछ गए रिटायर्ड हो गए अब जनरेशन के बच्चे बहुत कम जा रही डूटिया के वास्ते मैं भी यहाँ का एक स्टूडेंट है जब मैं एग्रीकल्चर कॉलेज बी में वहाँ जाकर डिग्री कर फिर यहाँ आया हमारे भाई सब सियासत में ही मंजे भी जोड़ में बुला लिया मई भी आया और गाँव के स्कूल को यहाँ ये बिल्डिंग आने लगाने की वजह से कोशिश करे कम्पाउंड डाले यहाँ कम्पाउंड आ ना करे यहाँ भी हमें इंतजाम करे अब ये जो है ये हमारी एक छोटी मेहनत इसके साथ साथ हमारे जो यहाँ पर आए हैं इंडस्ट्रीज उन्होंने भी भल्ला का इंतजाम कर रही हमारे सादिक साहब भी कंप्यूटर से यूनिफॉर्म सब दे रही और कोशिश करो कि बच्चों को इतनी सहूलत करी इसका पूरा फायदा उठाओ उठा को बच्चों को इलम के ऊपर तोज्जा दो ये बारिश शुरू हो रहा है छोड़कर हमारे गाँव की स्कूल